अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये कैनन वायरलेस है। हमने दराज से मंगवाया है और हम ऐसे चेक करते हैं कि ये ठीक से काम करता है या नहीं। क्या उन्होंने जो इश्तिहार में हमें दिखाया है क्या ये वो है या कोई और मतलब या धोखा है। हम इसे खोलते हैं आप लोगों के सामने और ऐसे चेक करते हैं। ये है कैनन वायरलेस। देखिए इसमें एक डिटेल पेपर है जो आप लोगों के सामने है। दो माइक्रोफोन है और एक रिसीवर। हम ये भी चेक करते हैं कि इसका तरीका क्या है। तो दोस्तों इसका पहला ये है कि जब हम यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम करते हैं या फेसबुक पे लाइव वीडियो शुरू करते हैं तो इसमें जो शोर आते हैं इधर उधर लोगों की बातें या परिंदों की शोर, तो ये इसको मिटा देता है और हमारी वॉइस को इनहेंस कर देता है। आइए हम ऐसे चेक करते हैं कि क्या ये सच में ऐसा काम करता है या नहीं। इसमें दो माइक्रोफोन है, ये एक है और ये इसके साथ दूसरा माइक्रोफोन है और ये एक रिसीवर है और ये इसके साथ एक छोटा सा कैप्सी केबल है। हम आपको दिखाते हैं। गुड का इसके पास नहीं है, गुड का आप अपने मोबाइल का यूज़ करोगे। ये तीनों को चार्ज करना होता है, ठीक है दोस्तों। इसका तरीका है कि एक ये जो रिसीवर है ये हम फ़ोन में लगाएंगे और इसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये इसके मेनू बटन है, ये इसको प्रेस करना होगा। ये जब ग्रीन और रेड लाइट लगाएंगे तो ये म्यूट हो जाता है और जब सिर्फ ग्रीन लाइट लगाएंगे तो ये सिंपल आवाज़ निकालता है, यानी हमारा वॉइस इनहेंस करेगा और हम दूर से भी बात कर सकते हैं। लेकिन ये 30 मीटर में काम करता है। आइए हम इसे चेक करते हैं। ये डबल टैप होने से म्यूट हो जाता है। हम आप लोगों के सामने चेक करते हैं और फिर से एक क्लिक करने से ये दोबारा ऑन हो जाता है। ये हम यहाँ लगाएंगे, ठीक है। देखिए ये 30 मीटर में काम करता है, ये 30 मीटर से भी कम फासला है। ये देखिए हम आपसे बात करते हैं और इसको फिर से टैप करने से ये म्यूट हो जाता है। तो दोस्तों ये कैनन वायरलेस है और ये ठीक नहीं है। इसमें एक की साउंड आता है जो लोगों को परेशान कर सकता है और इसका फायदा उन्होंने ये बताया है कि आप यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम करते हो या फेसबुक पे लाइव वीडियो शुरू करते हो तो इसमें इधर उधर लोगों की या परिंदों की शोर जो है ना वो आपकी वॉइस में मिटा हो जाएगा और आपकी वॉइस इनहेंस हो जाएगा। लेकिन ये काम तो दूर की बात है, इसमें अपना एक की आवाज़ आ जाता है जो कि लोगों को परेशान कर देता है और ये 1500 रुपये में हमें मिला है। आप इख्तियार करेंगे ये